हेलो एवरीवन, आई होप कि आप लोगों ने मेरा पहला डाइट प्लान फॉलो कर लिया होगा। आज मैं आपके साथ अपना सेकंड डाइट प्लान शेयर करूंगी, जिसे आपको एक हफ्ते तक फॉलो करना है। और ये डाइट प्लान 1200 कैलोरीज़ का है और ये पूरी तरह से लॉकडाउन को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। ये डाइट प्लान हेल्दी, टेस्टी एंड फुल ऑफ न्यूट्रिशन है। इस डाइट प्लान के साथ मैं आपके साथ आज कुछ अपने टिप्स शेयर करूंगी। फर्स्ट टिप ये है कि आपको 7 से 8 घंटे की नींद लेनी है। सेकंड टिप है कि आपको 3 से 4 लीटर का पानी डेली पीना है। थर्ड टिप ये है कि आपको एक्सरसाइज करना है और अगर आप एक्सरसाइज नहीं कर सकते हैं तो एटलीस्ट 30 मिनट्स का वॉक करिए। फोर्थ टिप ये है कि आपको पूरे दिन में 2 कप ही चाय की लेनी है और पूरे दिन में 1 से 1.5 टीस्पून से ज़्यादा चीनी की मात्रा का सेवन नहीं करना है। अगर मेरे डाइट प्लान के साथ इन टिप्स को आप फॉलो करते हैं तो आपको और भी बेहतर रिजल्ट्स मिलेंगे और आप भी मेरी तरह 1 से 1.5 महीने में 10 से 15 केजीज कम कर सकेंगे। अगर आप कोई और जानकारी चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और वीडियो पे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। चलिए अब हम अपना डाइट प्लान शुरू करते हैं। दिन की शुरुआत 4 भीगे हुए बादाम और 1 गिलास गर्म पानी से करनी है। ब्रेकफास्ट में रोल्ड ओट्स 1 कप चाय के साथ लेनी है। फर्स्ट स्नैक में आपको एक एप्पल लेना है। लंच में एक आटे की रोटी, एक छोटी कटोरी दाल, 50 ग्राम्स ऑफ लो फैट कर्ड और सब्जी लेनी है।
सेकंड स्नैक में आपको एक रोस्टेड मसाला पापड़ लेना है। डिनर में 1 कटोरी पालक पनीर और हाफ कप कुक्ड ब्राउन राइस लेनी है।